गाइस क्या होगा जब हम आईफोन को एक ट्रेन के नीचे रख देंगे। तो ये आईफोन एकदम वर्किंग कंडीशन में है। अब हम इसको रेलवे ट्रैक पर रख देते हैं। थोड़ी देर बाद एक ट्रेन आती है और आईफोन के ऊपर से गुजर जाती है। यहाँ पर आईफोन का पापड़ बन चुका होता है, लेकिन इसमें मजा नहीं आया। इसलिए अब हम एक दूसरे आईफोन के ऊपर हेलीकॉप्टर लैंड करवाएंगे। आप लोगों की डिमांड पर यह हेलीकॉप्टर बुला लिया जाता है। अब हम आईफोन को हेलीकॉप्टर के नीचे रख देंगे। करीब 1 मिनट बाद हेलीकॉप्टर को वापस भेज दिया जाता है। अब हम आईफोन की कंडीशन देखेंगे। यहाँ पर सिर्फ आईफोन की स्क्रीन क्रैक होती है। अब आप अपना प्यारा सा नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।